दिल्ली मेट्रो में सफर करते समय कुछ परेशान न करें। दिल्ली मेट्रो में दरवाजे बंद होते समय जबरन घुसने या उतरने की कोशिश न करें। मेट्रो में चढ़ते और उतरते वक्त ढीले कपड़े जैसे साड़ी, दुपट्टा, धोती, बोतल एवं बैग आदि को समेट कर रखें ताकि वे दरवाजे में ना फंसे। यात्री के कपड़े या सामान फंसने की स्थिति में तुरंत इमरजेंसी अलार्म बटन दबाकर ट्रेन ड्राइवर को सूचित करें। दरवाजे बंद होते समय शरीर का कोई अंग या बैग फंसाने की कोशिश न करें और बच्चों को दरवाजों से दूर रखें। ट्रेन के आने एवं रुकने तक प्लेटफॉर्म पर बनी पीली रेखा से हमेशा पीछे हटकर खड़े हों और एस्केलेटर पर चढ़ते और उतरते समय सावधानी बरतें। अगर आपके साथ यात्रा कर रहा कोई सदस्य ट्रेन में ना चढ़ सके तो उसको खतरे में डालकर उसे जबरदस्ती घुसाने की कोशिश न करें, बल्कि ट्रेन ड्राइवर को सूचित करें और अगले स्टेशन पर मेट्रो स्टाफ की मदद से उन्हें स्टेशन पर मिलकर यात्रा शुरू करें। जिम्मेदार नागरिक बने, सुरक्षित यात्रा करें। यात्रियों की सुरक्षा दिल्ली मेट्रो की प्राथमिकता। Briefcase, bag, toy, thermos और ट्रांजिस्टर जैसी किसी भी लावारिस या संदिग्ध वस्तु को ना छुएं। ऐसी वस्तु बम हो सकती है। ऐसी किसी वस्तु की सूचना मेट्रो सुरक्षा कर्मियों को 155-655 या निकटतम मेट्रो कर्मी को दें। Do not touch any unattended or suspicious articles like briefcase, bag, toy, thermos, or transistor. It could be inform the metro security staff under 5655 or the nearest metro officials. उसको सर